हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक है गले में खराश या गला बैठ जाना या आवाज़ का दब जाना। इन तमाम समस्याओं का आयुर्वेदिक इलाज के बारे में आज हम बात करेंगे कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन की, और साथ ही बात करेंगे कुछ घरेलू उपाय की, जिसके ज़रिए गले में जो खराश होती है या गला बैठ जाता है, इन प्रॉब्लम्स को किस तरह से ठीक किया जा सकता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं गले में खराश या सोर थ्रोट क्या होता है। गले में खराश किसी तरह का वायरल इन्फेक्शन या बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण हो सकता है, जिसे मेडिकल की लैंग्वेज में फेरिंजाइटिस कहा जाता है। गले में खराश के लक्षण या गले में खराश के क्या सिम्टम्स है, जिसमें सबसे पहले गले में खुजली जैसा महसूस होना या गुदगुदाहट महसूस होना, बात करते समय या निगलते समय गले में दर्द होना, और गले के आसपास में सूजन आना, टॉन्सिल्स में सूजन आना, आवाज़ में चेंजेस आते हैं या आवाज़ दब जाती है। ये कुछ मुख्य लक्षण हैं जो सोर थ्रोट या गले में खराश के कारण हो सकते हैं। अगर गले में किसी तरह का वायरल इन्फेक्शन है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ऐसी कंडीशन में पेशेंट को बुखार आने लगता है, नाक से पानी बहने लगता है, खांसी आती है, बार बार छींकें आती है, सिर में और बदन में दर्द रहता है, और इसके साथ ही मचलाहट या उल्टी वगैरह भी पेशेंट को हो सकती है। ये सारे लक्षण पेशेंट को, अगर वायरल इन्फेक्शन है या बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ऐसी कंडीशन में ये सारे लक्षण पेशेंट को हो सकते हैं। अब बात करते हैं कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन की, जिसमें सबसे पहले मेडिसिन है खादिरादी बट्टी, जिसको सांडो फार्मा मैन्युफैक्चर करता है, और ये एक बेस्ट मेडिसिन है सोर थ्रोट के लिए। और इसके साथ ही अगर पेशेंट को कफिंग है, खांसी आ रही है, ऐसी कंडीशन में भी यूज़ कर सकते हैं। और पेशेंट को अगर माउथ अल्सर्स है, मुंह में छाले है और गले में दर्द है, ऐसी कंडीशन में भी इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं। ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी मेडिसिन है, और साथ ही ये वुंड को हील करने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। नेक्स्ट मेडिसिन है कंठ सुधारक पट्टी। ये मेडिसिन भी गले में दर्द या गला बैठ जाना और खांसी में काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल मेडिसिन है। बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स की, तो इसमें है कपूर, मुलेठी, पुदीना और इलायची वगैरह। इस मेडिसिन को 2 से 3 टैबलेट्स दिन में 2 से 3 बार पेशेंट को दे सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है वासा संजीवनी सिरप। ये भी काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है सोर थ्रोट के लिए, और इसके साथ ही इसको अगर पेशेंट को खांसी है, ऐसी कंडीशन में भी यूज़ किया जा सकता है। अगर पेशेंट को गले में इरिटेशन है, ऐसी कंडीशन में भी ये काफ़ी इफेक्टिव है। अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा खांसी है या गले में दर्द है, उसको कम करने के लिए भी ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। और बात करें इसके इंग्रेडिएंट की, तो इसमें है तुलसी, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से फाइट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। ये थी कुछ कॉमन आयुर्वेदिक मेडिसिन जिसको डायरेक्टली ओवर द काउंटर से परचेज़ करके यूज़ किया जा सकता है। अब बात करते हैं कुछ घरेलू उपाय की, जिसके ज़रिए थ्रोट इन्फेक्शन को ठीक किया जा सकता है। जिसमें सबसे पहले है हल्दी और नमक को गर्म पानी में मिक्स करके गरारे करना। दूसरा है 1 चम्मच मुलेठी चूर्ण को शहद के अंदर मिक्स करके दिन में 2 से 3 बार गर्म पानी के साथ में भी यूज़ किया जा सकता है। तो ये थी आज की कुछ आयुर्वेदिक मेडिसिन और कुछ घरेलू उपाय, जिसके ज़रिए थ्रोट इन्फेक्शन को ठीक किया जा सकता है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा, हमको कमेंट्स में लिखकर ज़रूर भेजें, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू।